तुम्हारे लुक्स मेरे टाइप के हैं। अगर हमारे देश एक हो गए तो हम फिर मिलेंगे। ऐसे सिचुएशन में आखिर तुम मजाक कैसे कर सकती हो? वैसे साउथ कोरिया किस तरफ है? नदी के साथ आगे बढ़ो, फिर तुम्हें एक दोराहा मिलेगा, फिर वहां से दाहिने मुड़ जाना। भरोसा कर सकती हूँ? सवाल मत करो, फैसला खुद लो। मैंने तुम्हें जवाब दे दिया है। Thank you.